में कर रहे तस्करी 2 आरोपियों को विजेंद्र साथी तथा विनायक साहू के पास से 500 नग कोडीन प्रोटोशेट युक्त कफ सिरप जिसकी कीमत करीब लगभग 1.5 लाख रुपए 4,896 है, जिसकी कीमत 1,18,000 रुपए बरामद की गई। एनडीपीसी एक्ट के तहत 21 के तहत कार्रवाई की जा रही है।